ये आप लोअर आर्म का बॉल जॉइंट देखो कैसे हिल रहा है। ये होती है सस्पेंशन की जो नॉइज़ होती हैं। जो लोअर आर्म होता है उसमें एक ये बॉल जॉइंट लगा होता है और 2 बुश लगे होते हैं। ग्रैंड नाइटन गाड़ी है, अभी हमने नया चिमटा डाल दिया इसमें। तो जब हम इसमें लोअर आर्म डाल देंगे तो वो प्ले बंद हो जाएगी और कोई खटखट खटखट या किसी चीज़ की आवाज़ नहीं आएगी। ऐसे ही इसमें लिंक रॉड में भी बॉल जॉइंट होते हैं, स्टीयरिंग में भी बॉल जॉइंट होते हैं। तो जितने भी ये सब जॉइंट होते हैं एक बार प्ले बन जाती है, इसमें आवाज़ आ जाती है और वो पार्ट आप चेंज कराओ और आपकी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। ये देखिए, ये पुराने वाला है और ये एक तरीके से पूरा इसका वो ख़त्म है। ये देखिए इसमें ऐसी